الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم मेरी आवाज़ आपको सही आ रही है? कट तो नहीं रही? मेरी तबीयत भी आज जी आ रही है जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا ولقد كرمنا بني آدم اور البتہ تحقیق ہم نے عزت بخشی آدم کی اولاد کو وحملناهم في البر والبحر اور ہم نے سوار کرایا انہیں خشکی میں بھی اور سمندر میں بھی ورزقناهم من الطیبات اور ہم نے رزق دیا انہیں پاکیزہ چیزوں سے وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا اور ہم نے فضیلت دی انہیں بہت زیادہ پر ان میں سے جنہیں ہم نے پیدا کیا تفضیلا فضیلت دینا تو اللہ تعالیٰ یہاں اپنا بے پایا احسان نعمتیں جو بنی آدم پر ہیں انسانوں پر ہیں اللہ بیان فرما رہے ہیں اللہ کی نعمتیں اللہ کی ہر مخلوق پر ہی ہیں لیکن جو نعمتیں انسانوں کو حاصل ہیں وہ بہت زیادہ ہیں تو اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ اور البتہ تحقیق ہم نے عزت بخشی تکریم بخشی بنی آدم بنی آدم کو یہاں عزت اور تکریم سے مراد بحثیت انسان انسان کو جو اللہ نے دیگر مخلوقات پر جانوروں پر حشرات پر جمادات پر جو فضیلت دی ہے اس کا ذکر ہے بحثیت انسان اس میں بالعموم تو مسلمان کے ساتھ کافر بھی شامل ہیں باقی خاص طور پر اصل تکریم وہ تو پھر ان کو حاصل ہے جو صحیح طور پر انسان بننے کے لائق ہیں جو اپنے مقصد زندگی کو پہچانتے ہیں اور اس کے مطابق عمل کرتے ہیں تو یہاں بالعموم انسان کی بات ہو رہی ہے چاہے وہ مسلمان ہو چاہے کافر ہو ہم نے تکریم بخشی بنی آدم کو آدم کے بیٹوں کو بنی جمع ہے آدم کا بیٹا یہ اس کا معنی نہیں ہے اس کے لیے ابن آدم ہونا چاہیے تھا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا ابن آدم یہ ہونا چاہیے تھا تو بنی یہ جمع ہے بنینا اس سے ابن کی جمع ہے اس کا نون گرا ہوا ہے جمع مذکر سالم کے ساتھ یہ ملحق ہے تو اس کا نون گرا ہوا ہے مضاف ہونے کی وجہ سے تو بنی آدم جیسے بنی اسرائیل ہوتا ہے بنو اسرائیل یا بنی اسرائیل اور البتہ تحقیق ہم نے عزت بخشی آدم کے بیٹوں کو آدم کی اولاد کو بیٹوں کے اندر بیٹیاں بھی آ گئیں مردوں کی بات ہو تو عورتیں وہ شامل ہوتی ہیں اور البتہ تحقیق ہم نے عزت بخشی
بنی آدم کو، انسانوں کو، وحملناہم فی البر والبحر، اور ہم نے سوار کرایا انہیں خشکی میں بھی اور تری میں بھی، خشکی میں بھی ہم نے انہیں سواری عطا کی اور سمندر میں بھی۔ انسان اللہ کی وہ مخلوق ہے جس پہ اللہ نے اتنا احسان کیا کہ انسان خشکی میں بھی سواری کرتا ہے، جانوروں پر بھی سواری کرتا ہے، گھوڑے پر، اونٹوں پر، ہاتھی پر، خچر وغیرہ پر، اور اس کے علاوہ جو اللہ کی، جو سراسر اللہ کا انسان پر احسان ہے، یہ جانور، بہت سے جانور تو ہم سے بہت طاقتور ہیں لیکن اللہ نے انہیں ہمارے لیے مسخر کیا ہے، ہمارے تابع کیا ہے۔ اسی طرح اللہ، انسان اللہ کے دیے ہوئے ذہن سے، اللہ کی دی ہوئی صلاحیتوں سے ہم نے گاڑیاں، ریل گاڑی وغیرہ، جہاز وغیرہ بنا لیے، ان پر ہم سواری کرتے ہیں۔ تو اللہ نے انسانوں کو سوار کرایا ہے خشکی میں، سواری عطا کی ہے، یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے۔ آپ دیکھیں یہ سواری جانوروں کو حاصل نہیں ہے، دیگر مخلوقات کو حاصل نہیں ہے خشکی میں، اور اسی طرح تری میں، سمندر میں انسان کشتی پر سواری کرتا ہے۔ یہ اللہ کا بہت بڑا احسان ہے، جس طرح کل اس بارے میں تفصیل سے بات ہوئی ہے کہ سمندر میں کشتی چلنا یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے اور کتنی بڑی قدرت ہے اللہ تعالیٰ کی، اور کتنا بڑا احسان ہے۔ تو ہم نے بنی آدم کو عزت بخشی اور ہم نے انہیں سوار کرایا، سواری عطا کی خشکی میں بھی اور تری میں بھی، یہ سراسر اللہ کا احسان ہے، انسان کا اس میں ذاتی کوئی کمال نہیں ہے۔ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، ہم نے رزق دیا انہیں، یعنی انسانوں کو، من الطَّيِّبَاتِ، پاکیزہ چیزوں میں سے، پاکیزہ ترین رزق ہے انسان کے پاس، دیگر مخلوقات بھی اللہ ان کو بھی رزق دیتے ہیں، وہ بھی رزق استعمال کرتے ہیں، لیکن جس طرح کا پاک پاکیزہ رزق اللہ نے انسان کو دیا ہے، اس طرح کا رزق، نفیس، عمدہ، پاکیزہ، یہ تو دیگر مخلوقات کو عطا نہیں کیا گیا۔ فرشتے تو کھانا کھاتے ہی نہیں، دیگر مخلوقات، جانور وغیرہ، آپ دیکھیے کہ جو گوشت خور ہیں وہ کچا گوشت ہی کھا لیتے ہیں، جو اب گوشت خور نہیں ہے تو وہ گھاس پھوس جیسی بھی ہوتی ہے، پتے وغیرہ، چارہ وغیرہ، وہ اسی طرح کا کھا لیتے ہیں، بھس اور اس قسم کی چیزیں کھا لیتے ہیں۔ لیکن دیکھیے انسان کس طرح، انسان غلہ، پھل، میوے، عمدہ عمدہ چیزیں، گوشت بھی اگر کھاتا ہے تو کس طرح عمدہ طریقے سے، نفاست کے ساتھ، پاکیزگی کے ساتھ، پاک گوشت کھاتا ہے، نجس گوشت نہیں کھاتا، حرام گوشت نہیں کھاتا۔ تو اللہ نے پاکیزہ رزق عطا کیا ہے۔ بہرحال یہاں بالعموم اگر ہم بات کریں، بالعموم چاہے مسلمان ہوں چاہے کافر ہوں، اللہ نے انہیں بھی سواری عطا کی ہے خشکی میں اور تری میں، اللہ نے انہیں بھی، کفار کو بھی، پاکیزہ رزق عطا کیا ہے دیگر مخلوق کے مقابلے میں۔ آپ دیکھیں یہ جو حشرات الارض کیسی گندی مندی چیزیں بھی کھا لیتے ہیں، تو اللہ نے ہمیں انسانوں کو پاکیزہ رزق عطا کیا ہے۔ ویسے تو یہاں مسلمان اور کفار دونوں کی بات ہے، اگر ویسے مسلمان لے لیجئے، دیکھیے مسلمان تو کافروں کے مقابلے میں بھی زیادہ پاکیزہ کھاتے ہیں، کافر تو پھر جو ہیں وہ خنزیر کا گوشت بھی کھا لیتے ہیں، مردہ جانور بھی کھا لیتے ہیں، وہ جانور جو صحیح طریقے سے ذبح نہیں کیا گیا اللہ کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، اس کے اندر اب نقصان ہے انسان کے لیے، بیماری ہے، تو انسان وہ بھی کھا لیتا ہے عام شخص، لیکن مسلمان دیکھیے وہ کتنا پاک اور پاکیزہ رزق کھاتا ہے۔ تو بہرحال
وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا, और हमने फजीलत दी उन्हें यानी इंसानों को बनी आदम को, अला कثير बहुत ज़्यादा पर, ممن خلقنا उन में से जिन्हें हमने पैदा किया तफजीला, फजीलत देना. सादा सा माना ये होगा कि हमने इंसानों को उन में से जिन्हें हमने पैदा किया बहुत ज़्यादा पर हमने फजीलत दी, अक्सर मखलूकात पर फजीलत दी. तो आप देखिए कि इंसान वो तमाम मखलूकात से तकरीबन वो अफजल है, बेहतर है, और अल्लाह की देन है. इसमें इंसान के ज़ाती कमाल नहीं है कोई भी. हमें ये नहीं समझना चाहिए शैतान की तरह. शैतान ने कहा कि मैं आग से पैदा हुआ हूँ तो मैं अफजल हूँ इंसान से. नहीं, अल्लाह की देन है, अल्लाह का हम पर इनाम है. हम अल्लाह के ताबे हैं. हम बाकी मखलूकात से, अगर अल्लाह ने हमें फजीलत दी है, इसका मतलब ये नहीं है कि हम अल्लाह के अहकाम से भी बालातर हो गए हैं. अब हम अल्लाह के सामने झुकना भी, सर झुकाना, ये भी हम अपने लिए आर समझें. हम अल्लाह के अहकाम भी ना माने, हम अल्लाह के सामने अकड़ जाएं. तो अल्लाह ने हमें मखलूकात में से अक्सर मखलूकात पर फजीलत दी है. बाद मुफस्सिरीन कहते हैं कि ये एक अंदाज़ है बात करने का, अक्सर मखलूकात, वरना इंसान को तो तमाम मखलूकात पर ही फजीलत मिली है, बशर्ते के इंसान अगर अपना इंसानियत वाला मकसद पहचान ले तो फिर तो इंसान फरिश्तों से भी अफजल हो जाता है. अल्लाह ने सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करके फरिश्तों से सजदा करवाया. इस तरह अल्लाह ताला ने गोया के इंसानों में से जो नेक इंसान है, अल्लाह ने उन्हें गोया के फरिश्तों पर भी अल्लाह ने उनकी फजीलत वाज़े की. यही फजीलत जब अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम को सजदा करें, तो यही हुक्म इबलीस को भी था. गोया के अल्लाह ने इंसानों की, सैयदना आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत जिन्नों पर भी अल्लाह ने रखी, और अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह का हुक्म ये इबलीस को भी था. तफसील से बात हो चुकी है इस मौजू पर. तो इबलीस ने इस बात को ना माना. वो कहने लगा कि ये इंसान मुझसे अफजल कैसे हो सकता है, मैं इसकी तरफ रुख करके क्यों सजदा करूँ. तो मसला फजीलत का था, तो इसी पर इबलीस को एतराज़ हुआ. वो कहने लगा, असजुदु लिमन खलक़्त तीना, ए अल्लाह क्या मैं उसे सजदा करूँ जिसे तूने मिट्टी से पैदा किया है. मैं तो मिट्टी से पैदा नहीं हुआ, मैं तो आग से पैदा हुआ हूँ. तो गोया कि अल्लाह ने इंसान की फजीलत फरिश्तों पर भी जाहिर की और जिन्नों पर भी जाहिर की, जब फरिश्तों के साथ ये हुक्म इबलीस को भी था. लेकिन ये फजीलत तब है जब एक इंसान अपना इंसान वाला ज़िंदगी का मकसद पहचाने. अल्लाह ने एक तो इंसान को बाकी मखलूकात के मुकाबले में अल्लाह ने बेहतरीन सांचा दिया है. इंसान खड़ा होता है अपने कदमों पर, सीधा खड़ा होता है. बाकी मखलूकात, जानवर, हशरात, वो इस तरह सीधे खड़े नहीं हो सकते. अल्लाह कस्में खाकर फरमाते हैं, व तीन व जैतून व तूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन, इंजीर की कसम, जैतून की कसम, तूर सीना पहाड़ की कसम, इस अमन वाले शहर की कसम, मक्का मुकरमा की, लक़द खलकना इंसान फ़ी अहसन तकवीम, हमने इंसान को बेहतरीन सांचे में पैदा फरमाया है. तो इंसान को अल्लाह ने बेहतरीन हैत, बेहतरीन सांचा अता किया है. फिर अल्लाह ताला ने इंसान को जो अक़ल की दौलत दी है, तो इंसान उस अक़ल के ज़रिए अपने माजी को महफूज रख कर, अपने माजी से कुछ सीख कर, इंसान आगे तरक्की करता रहता है. आहिस्ता आहिस्ता इर्तिका होता रहता है, इंसान सीखता रहता है नित से नई चीज़ें. दीगर मखलूकात ये नहीं कर सकती. अब आप देखें, इंसान वो
किस तरह तरक्की कर रहा है अल्लाह की दी हुई अक़ल से, अल्लाह की दी हुई सलाहियतों से। नित नई ईजादात, नित नई दरियाफ्तें, नित नई सहूलियात। लेकिन आप देखें जानवरों को, जानवरों में से बाज़ जानवर दूसरे जानवरों के मुकाबले में अक्ल व फहम का तफावत भी है। कुछ जानवर किसी हद तक हमारे साथ मानूस हो जाते हैं, हमारे सिखाए हुए तरीके के मुताबिक किसी हद तक वो हमारे साथ अटैच भी हो जाते हैं। लेकिन आप देखें उनके अंदर इर्तिका नहीं है, वो आहिस्ता आहिस्ता सीख कर वो एक चीज़ अपनी अगली नस्ल में मुंतकिल करके वो उनके अंदर वो इर्तिका और वो तरक्की वो नहीं है उस अंदाज से। तो इस अल्लाह की अजीम नेमत का जो इंसान पर है, अल्लाह ने इंसान को तकरीम बख्शी, तो इंसान का ये काम है कि वो अल्लाह की इस नेमत का पास रखे। अक्ल का जो अल्लाह ने इंसान को दी, अल्लाह ने फिर जब इंसान को ये फजीलत बख्शी है, अल्लाह ने इंसान को एक तो तकरीम बख्शी बहुत ज़्यादा मखलूकात पर, यह तमाम मखलूकात पर, और अल्लाह ताला ने तमाम मखलूकात को इंसान के लिए मुसख़र भी कर दिए। हुवल्लज़ी खलक़ लकुम मा फ़िल अर्ज़ जमीअ, अल्लाह वो ज़ात हैं जिन्होंने पैदा किया तुम्हारे लिए जो कुछ ज़मीन में है सारे का सारा। सूरह जासिया में अल्लाह फरमाते हैं वसख़्ख़रा लकुम मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ जमीअन मिन, अल्लाह ने मुसख़्ख़र कर दिया तुम्हारे लिए जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सारे का सारा। मिन हु, यह ख़ास अल्लाह का इनाम है, यह अल्लाह की तरफ से खसूसी अल्लाह का इनाम है, इंसान का इसमें ज़ाती कमाल नहीं है। अल्लाह ने इंसान के लिए मुसख़्ख़र किया जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ ज़मीन में है सारे का सारा, ये ख़ास अल्लाह का इनाम है। तो अल्लाह ने हर चीज़ गोया कि इंसान के लिए, इंसान के फ़ायदे के लिए, ये सूरज कितनी बड़ी मखलूक है अल्लाह ताला की, ये आसमान ज़मीन दीगर मखलूकात पहाड़ समुंदर दरख्त वग़ैरह दीगर मखलूकात जानवर वग़ैरह इंसान के लिए मुसख़्ख़र है। देखिए इंसान किस तरह इनसे फ़ायदा उठा सकता है और फ़ायदा उठाता है। तो जब अल्लाह ने हर चीज़ इंसान के लिए बनाई, गोया कि इंसान को इस दुनिया का शहज़ादा बनाया, तो फिर अब अल्लाह ने इंसान को अक़ल जैसी नेमत भी दी, तो अब इंसान को अल्लाह ने फिर अपने लिए ख़ास किया, अपनी इबादत के लिए इंसान को अल्लाह ने अपने लिए बनाया। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, मैंने जिन्न और इंसानों को नहीं पैदा किया मगर इसलिए कि वो मेरी इबादत करें। तो अब इंसान का काम ये है कि जब हर चीज़ इंसान के लिए मुसख़्ख़र है, तो इंसान अल्लाह के लिए झुक जाए, अल्लाह के सामने सर झुका ले, अपने खालिक की मारिफत हासिल करे और अपने खालिक के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे। जब इंसान, और इसके लिए अल्लाह ने इंसान को अक़ल भी दी है, तो जब इंसान जो है वो अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारे, अपने मकसद ज़िंदगी को ना भूले, तो ये इंसान फिर फरिश्तों से भी अफजल हो जाता है। फरिश्ते से बेहतर है इंसान होना, मगर इसमें लगती है मेहनत ज़्यादा। इन الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية, सूरह बय्यिना में अल्लाह फरमाते हैं वो लोग जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, ये लोग तमाम मखलूक में सबसे अफजल हैं। أولئك هم خير البرية, खैर ये इसम तफजील है, असल में अखियर है, अखियर से खैर बना हुआ है, कसरत इस्तेमाल की वजह से इसका हमज़ा गिर चुका है। खैर भी अफ़लु तफ़ज़ील है, सबसे अच्छा, और शर ये भी अफ़लु तफ़ज़ील है, इसमें भी हमज़ा गिरा हुआ है। शर का असल अशर है, जहाँ भी खैर आए तो इसका माना किया करें सबसे बेहतर, जहाँ भी शर आए तो उसका मतलब सिर्फ बुरा नहीं, सबसे बुरा माना किया करें। ये दोनों अफ़लु तफ़ज़ील हैं, इसम तफ़ज़ील है। तो अल्लाह फरमाते हैं सूरह बय्यिना में जो लोग ईमान लाए और जिन्होंने नेक अमल किए, उलाइक हुम खैरुल बरिया, वो तमाम मखलूक में सबसे अफजल है। लेकिन जब इंसान अपने इस मकसद ज़िंदगी को भूल जाता है,
अल्लाह ने जो तकरीम बख्शी, जो अक़ल अल्लाह ने इंसान को दी, इंसान अपनी अक़ल में बाकी मखलूकात से मुमताज़ है। तो जब इंसान अल्लाह की दी हुई इस इज़्ज़त का पास ना रखे, जो सरासर अल्लाह का इनाम है हम पर, हमारा ज़ाती कमाल नहीं है, तो फिर अल्लाह इंसान को जानवरों से भी कमतर बना देता है, जानवरों से भी गया गुजरा बना देता है। इसीलिए जहाँ अल्लाह ताला फरमाते हैं कसमें खा कर, लक़द ख़लक़ना इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, कि अलबत्ता ताकि हमने इंसान को बेहतरीन सूरत में, बेहतरीन सांचे में पैदा फरमाया, तो उसी अगली आयत में अल्लाह फरमाते हैं सुम्मा रददनाहु असफल साफिलीन, फिर हमने उसको फेर दिया सबसे निचला निचलों में से। फिर जब इंसान गिरता है तो वो फिर नीचा नहीं होता, फिर वो सबसे नीचे हो जाता है। फिर वो उलाइका कल अनआमी बल हुम अदल, फिर वो जानवरों की तरह वो इंसान हो जाते हैं जो शिर्क करते हैं, जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अहकामात की नाफरमानी करते हैं, वो जानवरों की तरह हैं। बल हुम अदल, बल्कि वो जानवरों से ज़्यादा गुमराह होते हैं। उलाइका हुमुल गाफिलून, ये लोग गाफिल हैं। एक आयते करीमा में अल्लाह फरमाते हैं इन शर्रद्दवाबी इंदल्लाहिल्लज़ीना कफरू, जानवरों में से बदतरीन जानवर ऐसे लोग इंसान कहलाने के लायक नहीं है, ये बदतरीन चौपाए हैं। ये कौन लोग हैं? अल्लज़ीना कफरू, जो काफिर हैं। फहम ला यूमिनून, जो ईमान नहीं लाते। तो ऐसे लोगों को जो अल्लाह पर ईमान लाते हैं और नेक अमल करते हैं, अल्लाह के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारते हैं, तो ऐसे लोग जो हैं वो गोया के फिर सबसे अफजल हो जाते हैं। एक हदीस मुबारक में आता है कि फरिश्तों ने अल्लाह ताला से कहा कि ऐ अल्लाह, आपने इंसान को बड़ी इज्जत बख्शी है, बड़ी तकरीम उसे बख्शी, बड़े उसे इनामात दिए। दुनिया के अंदर अल्लाह ने इंसान को जानशीन बनाया है, इंसान एक दूसरे की नियाबत करता है, जिन्नों की नियाबत, फिर एक दूसरे की नियाबत, इंसान पाकीदा चीज़ों से खाता है, जिस तरह इस आयत करीमा में हमने पढ़ा। इंसानों के अंदर अल्लाह ताला ने तनासुल का सिलसिला रखा है, शादी होती है, मियाँ बीबी, फिर आगे औलाद होती है, ये भी अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। तो फरिश्तों ने अल्लाह ताला से कहा, अल्लाह ताला आपने इंसानों को इतनी नेमतें दे दी दुनिया के अंदर, तो अल्लाह दुनिया इंसानों को दे दे, हमें आखिरत दे दे, आखिरत की जन्नत नेमतें हमारे लिए कर दें। वो हदीस मुबारक मैं आपके सामने खोल दूँ। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, फरमाते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल मलाइका तकालत, फरिश्तों ने कहा या रब्बना, ए हमारे रब, आतैत बनी आदम, आपने बनी आदम को दिया है अद्दुनिया, दुनिया आपने बनी आदम को दुनिया दे दी है, याकुलून फ़ीहा व यशरबून व यलबसून, वो उसमें खाते भी हैं, पीते भी हैं, पहनते भी हैं। अब इंसान की देखिए ये भी एक फजीलत है ख़ास, इंसान लिबास पहनता है, जानवर लिबास नहीं पहनते, ये भी अल्लाह ने जो तकरीम बख्शी है इंसान को। तो फरिश्तों ने कहा ऐ अल्लाह, आपने इंसान पर इतने इनाम किए, इंसान का खाना पीना वो आम मखलूकात के खाने पीने की तरह नहीं है, इंसान तो पकीदा चीज़ें खाता है, पहनता है, लिबास पहनता है, अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है। शैतान हमसे अल्लाह का ये इनाम छीनने में लगा है और हम बेवकूफ़ों की तरह शैतान के पीछे लग कर हम और यानी की तरफ, लिबास उतारने की तरफ हम भागे जा रहे हैं। शैतान ने हमारे माँ बाप का लिबास उतरवाया, सैयदना आदम अम्मा हव्वा का, जब उन्होंने दरख्त का फल खाया तो उनका लिबास उतर गया। शैतान बड़ा खुश हुआ कि देखो मैंने इंसान को बेइज्जत कर दिया, वो हमारा भी लिबास उतरवाना चाहता है, और उसका सबसे बड़ा हथियार फहाशी है, और हम उसको तरक्की समझ रहे हैं, तरक्की की मेराज समझ रहे हैं। वाले याज़ुबिल्ला, लिबास अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है,
अल्लाह फरमाते हैं, या बनी आदम कद अनजलना अलैकुम लिबास युवारी सवातिकुम वरीशा, ए आदम की औलाद, ए आदम के बेटो, हमने तो तुम्हारे लिए लिबास नाजिल किया है। कद अनजलना अलैकुम लिबासा, हमने तुम्हारे लिए लिबास नाजिल किया है। युवारी सवातिकुम वरीशा, लिबास के दो मकासिद हैं, वो तुम्हारी शर्मगाह भी छुपाता है और वो ज़ेबो ज़ीनत का बाइस भी है। इंसान इतना खूबसूरत लगता है लिबास पहन कर। तो फरिश्तों ने गोया के इंसानों के बारे में कहा क्या अल्लाह, यानी फरिश्तों ने गोया के हसरत जाहिर की क्या अल्लाह, आपने इंसानों को दुनिया दी है, खाते भी हैं उसमें, पीते भी हैं, पहनते भी हैं, व नहनु, और जो हम हैं, नहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका, हम आपकी तस्बीह करते हैं, वला नाकुलु वला नशरबु वला नलहु, ना हम खाते हैं ना हम पीते हैं ना हम कोई खेल खेलते हैं, तो शादी वगैरह कोई इस तरह का सिलसिला भी नहीं है इंसानों में। तो ये भी अल्लाह की एक बहुत बड़ी नेमत है, इंसान जायज़ तरीके से जिनसी ख्वाहिश भी पूरी करता है, ये भी अल्लाह का इनाम है। तो फरिश्तों ने कहा ए अल्लाह ठीक है, कमा जाल तुम दुनिया, ए अल्लाह ठीक है जिस तरह आपने उन्हें दुनिया दे दी, फ़जअल लना अल-आखिरा, ऐ अल्लाह आखिरत हमें दे दे, यानी हमें जन्नत का वारिस बना दे, जन्नत फिर हमें दे दे। अल्लाह ने फरमाया नहीं, जन्नत भी इंसानों के लिए है, फरिश्तों के लिए नहीं है। लेकिन किन इंसानों के लिए? अल्लाह ने फरमाया नहीं, अजअलु सालिह ज़ुर्रियति मन खलक़्तु बियदैय्या कमन कुलतु लहु कुन फकान, अल्लाह ने फरमाया ला अजअलु, मैं नहीं करूँगा सालिह ज़ुर्रियति मन खलक़्तु बियदैय्या, उस आदम की औलाद, नेक औलाद, जिस आदम को मैंने अपने हाथों से बनाया, उस आदम की नेक औलाद को मैं कभी भी उनकी तरह कैसे कर दूँ कि जिनको मैंने कुन कहकर पैदा किए हैं। क्या मतलब? सुभान अल्लाह, ज़रा गौर कीजिए, अल्लाह का हम पर कितना इनाम है। अल्लाह कहते हैं ऐ फरिश्तों, मैंने तुम्हें कुन कहकर पैदा किए, मैंने कुन कहा तुम पैदा हो गए। तो जो कुन कहकर पैदा हुए हैं, तुम तो कुन कहकर पैदा हुए हो, और सैयदना आदम अलैहिस्सलाम को मैंने अपने हाथ से बनाया। तो जिसको मैंने अपने हाथ से बनाया हो आदम को, उसकी नेक औलाद को मैं उसकी तरह कैसे कर दूं कि जिसे मैंने कुन कहा हो और वो पैदा हो गए हों। क्या मतलब? यानी गोया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ फरिश्तो, आदम जिसको मैंने अपने हाथ से बनाया, जिसको मैंने ये फजीलत दी अपने हाथ से बनाया, उसकी नेक औलाद, उनके लिए आखरत भी उनके लिए है। अगर उनके नाफरमान औलाद के लिए आखरत नहीं है, तो आखरत आदम जिसको अल्लाह ने अपने हाथ से बनाया, उसकी नेक औलाद के लिए आखिरत है। अल्लाह ने फरमाया कि आखिरत भी उनके लिए जो आदम अलैहिस्सलाम की नेक औलाद है, तुम्हें मैंने कुन कहकर पैदा किया है, तो आखिरत तुम्हारे लिए नहीं है। तो गोया कि इंसान के लिए जो नेक इंसान है, ख़ास तौर पर मैंने ज़िक्र किया था पहले भी क्लास में, कि दुनिया की नेमतें भी असल में ईमान वालों की वजह से हैं। कुफार को भी दुनिया की जो नेमतें मिलती हैं, वो ईमान वालों की वजह से मिलती हैं। अगर ईमान वाले दुनिया में ना हो, तो दुनिया में कोई नेमत ही ना हो, बल्कि दुनिया बाकी ना रहे। दुनिया से अगर ईमान वाले ख़त्म हो जाएं, जैसे कुर्बे क़यामत होगा, कुर्बे क़यामत जब ईमान वाले ख़त्म हो जाएंगे, एक भी मोमिन नहीं रहेगा, तो दुनिया का वजह जवाज़ ख़त्म हो जाएगी। हदीस मुबारक से पता लगता है कि कुर्बे क़यामत ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला, अल्लाह कहने वाला कोई नहीं होगा। तो जब ऐसे लोग दुनिया में बाकी रह जाएंगे, तो ऐसे लोगों पर क़यामत आ जाएगी, दुनिया की वजह जवाज़ ख़त्म हो जाएगी। नबी मौजूद होता है, नबी की मौजूदगी की वजह से कौम पर अजाब नहीं आता, काफिर लोगों पर भी अजाब नहीं आता, नबी की मौजूदगी में नबी की इतनी बरकत होती है। इस्तिग़फ़ार करने वाले लोग मौजूद हों, अल्लाह का अज़ाब नहीं आया करता कुफ़ार पर। इस्तिग़फ़ार करने वालों की इतनी बरकत होती है। वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम वअन्ता फ़ीहिम वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फ़िरून, अल्लाह इन्हें अजाब नहीं देंगे जब तक ऐ नबी आप इनमें मौजूद हैं, अल्लाह इन्हें अजाब नहीं देंगे जब तक इनमें इस्तिग़फ़ार करने वाले मौजूद हैं।
ये फजीलत है नेक लोगों की और नेकी की अल्लाह के यहाँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही हदीस मुबारक है, शायद सही मुस्लिम की हदीस है, आपने फरमाया अन्नुजूम अमानतुन लिस्समा, के सितारे आसमान के लिए बचाव का बायस है। फ़ैदा ज़हबत अन्नुजूम अता समा अमातू अद, जब तक सितारे कायम है आसमान भी कायम है, जब सितारे चले जाएंगे तो आसमान भी बाकी नहीं बचेगा। यानी क़यामत के दिन जब सितारे बेनूर हो जाएंगे, जब सितारे तबाह हो जाएंगे, तो फिर आसमान भी बाकी नहीं रहेगा, आसमान भी फट जाएगा। फिर आपने फरमाया कि जिस तरह सितारे आसमानों के लिए बचाव का बाइस हैं, अना अमानतुन लि असहाबी, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के लिए बचाव का बाइस हूँ, बरकत नेकी की। फ़ैदा ज़हबतु, जब मैं चला जाऊँगा, मैं फ़ौत हो जाऊँगा, अता असहाबी मा युआदून, तो मेरे सहाबा पर वो आजमाइशें आएंगी जो उनसे वादा किया गया है, जो उनकी तकदीर में लिखा गया है, मेरे बाद उन पर वो आजमाइशें आएंगी, ख़ास तौर पर सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद। फिर फरमाया वो असहाबी अमानतुल उम्मती, मेरे सहाबा मेरी उम्मत के लिए बचाव का बाइस है। जब तक मेरे सहाबा मौजूद हैं, ठीक है सहाबा में आजमाइशें रहीं, लेकिन सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल है, खैरुल कुरूनी करनी, बेहतरीन ज़माना मेरा ज़माना है, फिर जो उनसे बाद का ज़माना है, फिर जो उनसे बाद का ज़माना है। फरमाया मेरे सहाबा मेरी उम्मत के लिए बचाव का बाइस है। फ़ैदा ज़हब असहाबी अता उम्मती मा युआदून, जब मेरे सहाबा चले जाएंगे तो मेरी उम्मत पर वो चीज़ें आएंगी जिसका उनसे वादा किया गया है, यानी जो उनके लिए लोहे महफूज में तकदीर में लिखा गया है। सहाबा की मौजूदगी में बड़ी बरकत होगी। बाद अहादीस मुबारक से पता लगता है कि आपने फरमाया कि लोग जंग करेंगे और उनको जंग में फतह हो जाएगी, लोग कहेंगे कि देखो हमारे साथ जंग करने वालों में कोई ऐसा है जिसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हो, अगर एक शख्स भी उस जिहाद में वो मौजूद होगा जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा होगा तो फतह हो जाएगी। ये बरकत होती है सहाबी की नेकी की, जिसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा ईमान की हालत में। फिर आपने फरमाया कि एक वक्त आएगा लोग देखेंगे, जंग होगी, जिहाद होगा, लोग देखेंगे कि क्या हम में कोई ऐसा शख्स है जिसने उसको देखा जिसने नबी को देखा, जिसने सहाबी को देखा, ताबी, उनकी बरकत से, उनकी मौजूदगी से, अल्लाह के हुक्म से फतह हो जाएगी। तो मैं जिक्र कर रहा हूँ कि देखिए ये नेकी, इस नेकी की कितनी बरकत होती है, और इसकी वजह से ये इस दुनिया में जितनी नेमतें हैं, ये नेमतें इस दुनिया में जितनी नेमतें हैं, ये नेमतें मुसलमानों की वजह से हैं। अल्लाह ताला सूरह आराफ में फरमाते हैं, कुल मन हर्रम ज़ीनत अल्लाह अल्लती अखरज लिइबादिही वत्तय्यिबात मिन अर्रिज़्क़, कह दीजिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह की वो ज़ीनत जो अल्लाह ने अपने बंदों के लिए निकाली है, उस ज़ीनत को कौन हराम कर सकता है? किसी का ये इख्तियार नहीं है। अगर अल्लाह ने एक ज़ीनत वाली चीज़ अल्लाह ने इंसानों के लिए अल्लाह ने जायज़ की है, तो कोई उसे हराम कर दे। कुछ लोग ज़्यादा नेकी के नाम पर, तकवा के नाम पर, कुछ जायज़ चीज़ों को भी अपने ऊपर हराम कर लेते हैं। जिस तरह हराम चीज़ों को इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है, शराब को, खिंजीर के गोश्त को, इसी तरह हलाल चीज़ों को हराम करना भी जायज़ नहीं है। ये दोनों एक तरह का गुनाह है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप ऐलान कर दीजिए कौन है जो हराम करे उस जीनत को जो अल्लाह ने अपने बंदों के लिए निकाली है। वह तो ये बात ही मैंने रिस्क, और जो पाकीज़ा रिस्क अल्लाह ने बंदों के लिए निकाला है, कौन उसे हराम कर सकता है? अगर अल्लाह ने एक रिस्क हलाल किया है, उसे कोई हराम नहीं कर सकता। कुल ही अलिल्लज़ीन आमनू फ़िल हयाति दुनिया खालिसतन यौमल क़ियामा, कह दीजिए कुल ही अलिल्लज़ीन आमनू, ये जीनत, ये पाकीज़ा चीज़ें, ये ईमान वालों के लिए हैं दुनिया की ज़िंदगी में भी, खालिसतन यौमल क़ियामा, और क़्यामत के दिन तो खालिस तौर पर। क्या मतलब है इस आयत करीमा का?
इस आयत करीमा का मतलब है कि आखिरत में जितनी नेमतें हैं वो नेमतें मुसलमानों के लिए हैं, ईमान वालों के लिए हैं, और ईमान वालों के लिए खालिस तौर पर हैं। किसी काफिर को आखिरत की कोई नेमत नहीं मिलनी, पानी का एक घूंट नहीं मिलना, क्योंकि आखिरत की नेमतें ईमान वालों के लिए हैं खालिस तौर पर, और वो ईमान वालों के अमल की वजह से। असल वजह उन नेमतों की हमारा अमल नहीं बनता, ईमान वालों का अमल नहीं बनेगा, ईमान वालों के अमल की वजह से, असल में अल्लाह की रहमत की वजह से, नेक लोगों के अमल की वजह से अल्लाह की रहमत जोश में आएगी, अल्लाह की रहमत से वो नेमतें मिलेंगी आखिरत में। आखिरत की नेमतें ईमान वालों के लिए खालिस तौर पर, काफिर के लिए पानी के घूंट भी नहीं है आखिरत में, लेकिन दुनिया की नेमतें ये इसमें मुसलमानों के साथ काफिर भी शरीक हो जाते हैं, लेकिन ये मिलती क्यों हैं? ये ईमान वालों की वजह से मिलती हैं। कुल हिया लिल्लज़ीना आमनू फिल हयाति दुनिया, कह दीजिए ये जो जीनत है और ये जो पाकीज़ा रिज्क है ये ईमान वालों के लिए है दुनिया की ज़िंदगी में, लेकिन दुनिया में ईमान वालों के लिए खालिस तौर पर नहीं है कि काफिर को कुछ ना मिले। दुनिया में ईमान वालों के लिए नेमतें होने के साथ साथ ईमान वालों की बरकत से नेमतें आती हैं, काफिरों को भी मिल जाती हैं, इसलिए कि अल्लाह के नज़दीक दुनिया की परवाह नहीं है। अल्लाह बाज़ दफ़ा काफिरों को वो नेमतें जो ईमान वालों की वजह से आती हैं, अल्लाह बाज़ दफ़ा काफिरों को भी नवाज़ देते हैं, इतना दे देते हैं। अल्लाह कहते हैं अगर मुझे ये डर ना हो कि ईमान वाले फितने में मुबतला हो जाए, मैं काफिरों को इतनी दुनिया दे दूँ, परवाह नहीं है ना अल्लाह को दुनिया की, कि हर चीज़ सोने की बन जाए, उनकी हर चीज़ चांदी की बन जाए। वलौला यकूनु नासु उम्मतन वाहिदतन लजअलना लिमन यकफुरु बिर्रहमान लबुयूतिहिम सुकुफन मिन फिद्दतिन व मआरिज अलैहा यज़हरून, अगर ये बात ना होती कि लोग एक उम्मत होते, लजअलना लिमन यकफुरु बिर्रहमान लबुयूतिहिम सुकुफन, हम कुफार के लिए उनके घरों की छतें, व मआरिज अलैहा यज़हरून, उनकी सीढ़ियाँ जिन पर वो चढ़ते हैं, वली बुयूतिहिम अबवाबन व सुरूरन, उनके घरों के दरवाज़े और मसहरियाँ, अलैहा यत्तकीऊन, जिन पर वो टेक लगाते हैं, हम ये चांदी की बना देते, व ज़ुख़रुफ़ा, और हम सोने की बना देते। क्यों? व इन कुल्लु ज़ालिक लम्मा मताउल हयात दुनिया, अल्लाह फरमाते हैं इनमें से नहीं है कोई भी चीज़ मगर दुनिया का फ़ायदा। ये दुनिया की चीज़ें हैं, अल्लाह ईमान वालों के साथ कुफार को भी दे देते हैं, बल्कि कई दफ़ा कुफार को ज़्यादा नवाज देते हैं, अल्लाह के नज़दीक परवाही नहीं है। वइन कुल्लु ज़ालिका लम्मा मताउल हयात दुनिया, दुनिया की आर्जी सामान है। वल आखिरतु इंद रब्बिका लिलमुत्तकीन, आखिरत आपके रब के नज़दीक सिर्फ मुत्तकीन के लिए है। अगर दुनिया अल्लाह के नज़दीक मच्छर के पर के बराबर होती, हदीस मुबारक का मफहूम है, तो अल्लाह दुनिया में भी काफिर को पानी का घूंट ना देते, जिसने अल्लाह आखिरत में नहीं देंगे। लेकिन अल्लाह के नज़दीक दुनिया मच्छर के पर से भी हल्की है, अल्लाह को परवाह नहीं है। वो नेमतें जो मुसलमानों की वजह से दुनिया में हैं, वो नेमतें अल्लाह कुफार को भी दे दे। बहरहाल बात काफ़ी दूर निकल गई। तो अल्लाह ने जो हमें इज़्ज़त बख्शी बनी आदम को, तो ये अल्लाह के जो इनामात सबसे ज़्यादा इंसानों पर हैं, तो इंसानों की फिर जो फजीलत है वो तब है जब इंसान अपनी इस फजीलत का पास रखे, वरना फिर इंसान वो सबसे जलील हो जाता है, वो जानवरों से भी गया गुजरा हो जाता है, और अगर वो नेक हो जाए तो वो फरिश्तों से भी अफजल हो जाता है। फिर दुनिया भी ऐसे इंसानों के लिए जो ईमान वाले नेक अमल करने वाले, और आखिरत भी अल्लाह ने ऐसे ईमान वालों के लिए ही रखी है। अल्लाह ने वो आखिरत फरिश्तों को भी नहीं दी, फरिश्तों के लिए कोई जन्नत नहीं है, कोई इनाम नहीं है, इसलिए कि फरिश्ते वो पाबंदी के साथ अल्लाह की इबादत कर रहे हैं, उनके पास इख्तियार नहीं है। इंसान के पास इख्तियार है, और ये कमाल की बात है अल्लाह के फजल से कि किसी के पास इख्तियार हो फिर वो नेकी करे, फिर वो गुनाह से बचे। लेकिन बहरहाल इख्तियार के साथ ये भी है कि इंसान गुनाह भी करता है, और फिर इंसान के लिए सज़ा भी है, फरिश्तों के लिए सज़ा भी नहीं है। यौम नदउ कुल्ल उनासिम बि इमामिहिम, उस दिन हम बुलाएंगे हर शख्स को उसके इमाम के साथ, बि इमामिहिम, इमाम का लफ्ज़ है, यानी क़्यामत के दिन। अल्लाह फरमाते हैं क़्यामत के दिन हम हर शख्स को बुलाएंगे उसके इमाम के साथ। इमाम का क्या मतलब है यहाँ? कई तफसीरें हैं इसकी, बाद मुफस्सिरीन ने इमाम से मुराद अम्बिया लिए, रसूल लिए,
हर कौम को उसके इमाम के साथ, उसके रसूल के साथ बुलाया जाएगा, यानी कहा जाएगा कि हज़रत मूसा की कौम वाले किधर हैं, हज़रत ईसा की कौम वाले किधर हैं, फ़लाँ नबी की कौम वाले किधर हैं। तो बाद फसरीन ने इमाम से मुराद नबी, रहबर, रहनुमा लिए हैं, जो नबी हैं। बाद फसरीन कहते हैं यहाँ इमाम से मुराद किताबें हैं जो अल्लाह ने उतारी, अल्लाह की किताबें। किताब को भी इमाम कह देते हैं क्योंकि किताब भी बहुत बड़ी एक हदायत का ज़रिया है। इमाम रहबर रहनुमा को कहते हैं। लोहे महफूज के लिए कुरान करीम में इमाम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, वकुल्ल शैइन अहसैनाहू फ़ी इमाम मुबीन, हर शय को हमने शुमार कर दिया है इमाम मुबीन में। यहाँ इमाम मुबीन से क्या मुराद है? लोहे महफूज। लोहे महफूज किताब है, तो किताब के लिए भी इमाम का लफ्ज़ इस्तेमाल हो जाता है। बाद फसरीन की राय यह है कि क़्यामत के दिन हम हर शख्स को उसकी किताब के साथ पुकारेंगे, यानी अहले कुरान किधर हैं वो आ जाएं, अहले तौरात किधर हैं, अहले ज़बूर, अहले इंजील किधर हैं। बाद फसरीन की राय यह है कि यहाँ इमाम से मुराद आमाल नामे, इमाम से मुराद जैसे मैंने कहा किताब, किताबचा, तो अमाल नामा वो भी रजिस्टर है, वो भी एक किताब मरकूम। तो बाद फसरीन की राय ये है, इसी राय को इमाम इबन कसीर, इमाम शौकानी वगैरह ने तरजीह दी है, वो कहते हैं इमाम से मुराद अमाल नामा। उस दिन हम बुलाएंगे हर शख्स को उसके अमाल नामे के साथ, हर शख्स को क़यामत के दिन उसका अमाल नामा पेश किया जाएगा जिसमें जो कुछ उसने किया होगा वो सारा का सारा मौजूद होगा, छोटे से छोटा नेक अमल, छोटे से छोटा बुरा अमल उसमें मौजूद होगा। ये तफसीर ज़्यादा राजे है इसलिए कि आगे अमाल नामे की बात ही हो रही है, इससे आगे अमाल नामे की बात हो रही है। तो सियाक व सबाक के मुताबिक ये तीसरी तफसीर सबसे बेहतर है। फ़मन ऊती या किताब हो गई अमीन ही, अमाल नामे की बात हो रही है, बस जिस शख्स को दिया गया उसका अमाल नामा, यहाँ तो किताब से मुराद अमाल नामा है, भी यमीन ही उसके दाएं हाथ में। फ़ौलाइका यक़रऊना किताबहुम, तो ये लोग पढ़ेंगे अपनी किताब, अपना अमाल नामा। जिसको अमाल नामा दाएं हाथ में मिला, ईमान वाले नेक लोग, अल्लाह हमें उन खुश नसीबों में कर दे, जिसे उसका अमाल नामा उसके दाएं हाथ में दिया गया, तो ये लोग पढ़ेंगे अपना अमाल नामा। वला युज़लमूना फ़तीला, और नहीं वो ज़ुल्म किए जाएंगे ज़र्रा बराबर भी। फ़तीला, फ़तीला वो धागा या वो झिल्ली होती है जो खजूर के ऊपर होती है, खजूर की गुठली के ऊपर, उसको फतील कहते हैं, यानी वो इतनी बारीक झिल्ली के बराबर भी जुल्म नहीं किए जाएंगे, किसी पर जुल्म नहीं होगा। यानी ये नहीं होगा, बात चूँकि नेक लोगों की हो रही है, जिन लोगों का अमाल नामा दाएँ हाथ में मिलेगा तो नेक लोगों पर कोई जुल्म नहीं होगा। नेक लोगों पर जुल्म क्या है कि अल्लाह उनको उनके अमाल से कम जजा दें, ऐसा नहीं होगा। नेकी की जजा तो अल्लाह ताला कम नहीं देते कभी भी, अल्लाह ज़्यादा दे दें, बेहिसाब दे दें, वो अल्लाह की देन है, वो अल्लाह का इनाम है। अल्लाह कभी भी किसी शख्स को उसके नेक अमल की जजा कम नहीं देते, किसी को उसके नेक अमल की जजा कम देना ये भी जुल्म है। और किसी शख्स को उसके जुर्म की सज़ा ज़्यादा देना ये भी जुल्म है। जो अल्लाह ने तय की है, जो अल्लाह ने बताई है, तो वो सज़ा और जो अल्लाह ने इनाम बताया है वो इनाम उससे कम नहीं होगा, ज़्यादा हो सकता है। बहरहाल यहाँ नेक लोगों की बात हो रही है, तो अल्लाह कहते हैं कोई ज़्यादती नहीं होगी, ज़्यादा अजर मिलेगा, इंसान की तवक्को से बढ़कर अजर मिलेगा नेकी का। ومن كان في هذه اعمى, और जो शख्स था इस दुनिया में अंधा, فهو في الاخره اعمى, तो वो आखिरत में भी अंधा होगा, واضل سبيلا, और ज़्यादा भटका होगा रास्ते से। पीछे तो नेक लोगों की बात हुई जिसको उनका अमाल नामा दाएँ हाथ में मिलेगा, किताब हो अमाल नामा, पता लगा इमाम से मुराद भी अमाल नामा है, बेहतर तफसीर यही है। तो जिसको तो अमाल नामा दाएँ हाथ में मिला तो वो तो अपना अमाल नामा पढ़ के खुश होंगे, उनका अजर उनको पूरा पूरा हिसाब से भी ज़ायद दिया जाएगा, कोई कमी नहीं होगी। लेकिन
जिसको उसका मालनामा बाएं हाथ में मिले। जो दुनिया में अंधा रहा, अंधा रहा से क्या मुराद है, कि दुनिया में यानी उसने अपने अज़ा को इस्तेमाल नहीं किया, अपने आँख कान दिल को इस्तेमाल नहीं किया, बसीरत नहीं थी उसके अंदर, तो वो दुनिया के अंदर अंधा रहा। अल्लाह ने आँखें दी हुई थी लेकिन वो ईमान नहीं ला सका, वो काफिर रहा, अल्लाह का नाफरमान रहा। तो यहाँ अंधे होने से मुराद दिल के अंधा होना मुराद है। जो था इस दुनिया में अंधा, फहुआ फिल आखिरत यामा, तो वो आखिरत में भी अंधा होगा। जो दुनिया में दिल से अंधा रहा, दिल अपना इस्तेमाल नहीं किया, अल्लाह के दिए हुए आज़ा अल्लाह के हुक्म के मुताबिक इस्तेमाल नहीं किए, दुनिया में अंधा रहा, तो वो आखिरत में आँखों से भी अंधा हो जाएगा। वह अदल्लु सबीला, और ज़्यादा गुमराह हो जाएगा रास्ते से। दुनिया में गुमराह था, आखिरत में उसका जन्नत का रास्ता ज़्यादा भटक जाएगा, वो अब ज़्यादा गुमराह हो जाएगा, वो अब जन्नत में नहीं जा सकेगा। दुनिया में गुमराह था तो आखिरत में ज़्यादा गुमराह हो जाएगा, ज़्यादा रास्ता उसका भटक जाएगा। यह आयत बिल्कुल इस तरह है जिस तरह अल्लाह ताला सूरह ताहा में फरमाते हैं कि वमन आरदा अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़ंका, जो मेरे ज़िक्र से एराज़ करता है उसके लिए फिर मईशत तंग कर देता हूँ। वनहशुरुहू यौमल क़ियामत अअमा, और हम उठाएंगे उसको क़्यामत के दिन अंधा। क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी अअमा, तो वो कहेगा ऐ अल्लाह आपने मुझे अंधा क्यों उठाया, वक़द कुंतु बसीरा, दुनिया में तो मैं देखता था, दुनिया में तो आँखें थी। तो अल्लाह फरमाएंगे क़ाल कज़ालिक अतत्का आयातुना फ़नसीतहा, इसी तरह तेरे पास मेरी आयतें आई थी तू उन्हें भूल गया, वो कज़ालिक अल्यौम तुन्सा, आज के दिन तुझे भुला दिया जाएगा। तो जिसने दुनिया के अंदर कुफर शिर्क अल्लाह के नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारी हो, दिल का अंधा रहा, तो आखिरत में आंखों से अंधा हो जाएगा, वलियाज़ु बिल्लाह, ज़्यादा भटक जाएगा रास्ते से। दुनिया में सीधा चलता था ज़ाहिरन, वरना तो दिल का अंधा था, तो क़्यामत के दिन चेहरे के बल चलेगा, वलियाज़ु बिल्लाह। अफ़मन यमशी मुकिब्बन अला वजहिही अहदा अम्मन यमशी सवीयन अला सिरात मुस्तकीम, जो चलेगा चेहरे के बल वो ज़्यादा हदायत याफ्ता है, अम्मन यमशी सवीयन, या जो सीधा चलेगा, अला सिरात मुस्तकीम सीधे रास्ते पर भी है। तो ऐसे लोग क़्यामत के दिन चेहरों के बल चलेंगे, मज़ीद गुमराह होंगे, मज़ीद अंधे होंगे क़्यामत के दिन। وَإِنْ كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا وَإِنْ يَهَا مخففة ہے، یہ ان بے شک کے معنی میں ہے، اس ان کو کہتے ہیں ان مخففة من المثقلة، یہ ان کے معنی میں ہے۔ وَإِنْ كَانُوا، اور یقیناً اور بے شک، کادو وہ قریب تھے कुफार, लयफ़्तिनूनका, अलबत्ता वो फितने में डाल देते हैं आपको, अनिल्लज़ी औहैना इलैका, उस चीज़ से जो हमने वही की आपकी तरफ, लितफ़्तरी अलैना गैरा, ताकि आप घड़ें हमारे ऊपर, गैरहू उसके अलावा कोई और चीज़, व इज़ लत्तख़ज़ूका खलीला, और उस वक्त अलबत्ता वो पकड़ लेते तुझे, खलीला गहरा दोस्त। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये कुफार मुशरिकीन ये करीब थे कि ये आपको फिसला लेते, आपको फितने में डाल देते। किस चीज़ से फिसलाते, किस चीज़ से फितने में डालते, उस चीज़ से जो हमने आपकी तरफ वही की, ताकि आप घड़ दें हमारे ऊपर उसके अलावा कोई और चीज़। क्या मतलब, यानी कुफार ने बड़ी कोशिश की किस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राह हक से हटा दें, किसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वरगिला लें, किसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया का लालच देकर, कभी कहा कि आपको हम सरदार बना देते हैं, कभी कहा आपको अरब की खूबसूरत तरीन औरत से शादी कर देते हैं, जितना माल आपको चाहिए आपको उतना माल दे देते हैं, कितने तरीक़ों से उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वरगलाने की कोशिश की। ये हमारे अकायद पर ज़द लगाते हैं, और हमारे बाप दादा के दीन को गलत कहते हैं, हमारे माबूदों को गलत कहते हैं, अल्लाह की तौहीद की बात करते हैं, तमाम माबूदों को छोड़कर एक अल्लाह की बात करते हैं। तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मानने की बजाय, जो आपका सच्चा सुच्चा दीन था,
वो मानने की बजाय उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिसलाने की कोशिश की, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फितने में डालने की कोशिश की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या तकाजा करते, जो दुनिया का फ़ायदा आप हमसे लेना चाहते हैं ले लें, क्या करें आप अल्लाह पे झूठ बांध दें, क्या मतलब, यानी आप वो बातें करें जो हमारे मुताबिक है। अगर नबी सल्लम उनकी शिरकिया बातें, अगर आप भी वो बातें करना शुरू कर देते उनके बातों में आकर, तो गोया कि अल्लाह पे झूठ होता। आप ताकि आप घड़े हम पर उसके अलावा, किसके अलावा, कुरान के अलावा। कुरान तो हक है, कुरान तो तौहीद की बात करेगा, शिरक के रद्द की बात करेगा, गलत अकाई पर जद लगाएगा। वो चाहते थे कि आप थोड़ी सी दरमियानी दरमियानी सी बात कर दें, आप चलो कोई अल्लाह की बात भी कर दें, कुछ हमारे माबूदों की बात भी कर दें, कुछ दिन इसकी पूजा कर लें, कुछ दिन इसकी, इस तरह करके कितनी उन्होंने पेशकशें की, कितनी चालें उन्होंने चली, कितनी उन्होंने आपको, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने फिसलाने की कोशिश की और पेशकशें की अबू तालिब के ज़रिए, कभी किस तरीके से, कभी किस तरीके से, तो उसके तरफ इशारा। अल्लाह कहते हैं कि बड़ी उन्होंने कोशिश की, वो अपनी कोशिश में कामयाब हो जाते कि आप हम पर कुरान के अलावा कुछ और गढ़ दें, लेकिन नहीं कामयाब हुए। क्यों कामयाब नहीं हुए? अल्लाह कहते हैं बेशक वो करीब थे कि वो आपको फिसला लेते, आपको फितने में डाल देते, लेकिन नहीं वो कामयाब हुए। क्यों नहीं कामयाब हुए? अल्लाह की मदद आपके सामने हाल थी। नबी मासूम होता है दीन के मामले में, अल्लाह की मदद उतरती है, नबी उसमें गलती कर ही नहीं सकता। तो ये वो अल्लाह की जो ख़ास मदद है, वो अल्लाह की ख़ास मदद ना होती तो ये तो इन्होंने इतनी चालें चली और इतनी कोशिश की, ये करीब थे कि फितने में मुब्तला कर देते। अल्लाह ने बचा लिए, अल्लाह ने आपको महफूज रखा। वइज़ लत्तखज़ूक खलीला, और उस वक्त यानी अगर ऐसा हो जाता कि ये आपको फितने में डाल देते और आपके मुंह से गलत बातें दीन के अंदर शामिल करवा देते, अगर अल्लाह की मदद ना होती, वइज़न, और उस वक्त, लत्तखज़ूक खलीला, अलबत्ता ये पकड़ लेते आपको गहरा दोस्त, उस वक्त आप इनके बड़े महबूब होते। वलौला अन सब्बतनाका, और अगर ये बात ना होती ये कि हमने साबित रखा होता आपको, लकद कित्ता, अलबत्ता तहकीक कित्ता, आप करीब थे, तर कनू कि आप माइल हो जाते, इलैहिम उनकी तरफ, शही अन करीला थोड़ा सा, अगर हमने आपको जमाया ना होता, अगर हमारी मदद शामिल हाल ना होती, इन्होंने तो इतनी कोशिशें की कि आप जैसा शख्स भी करीब था कि वो कुछ इनकी तरफ माइल हो जाता। थोड़ी सी बात शुरू होती है, ऐसा ऐसा बढ़ती जाती है, लेकिन वो है कि ये दोनों आयात का क्या मतलब है, यानी वो जो अल्लाह की मदद है और वो जो अल्लाह ने साबित कदम रखा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भटके नहीं, आपके पास इस्तिक़लाल में कोई कमी नहीं आई, अल्लाह की मदद शामिल हाल रही। देखिए नबी भी, कोई नेक शख्स भी अल्लाह की मदद के बग़ैर नेकी भी नहीं कर सकता, अल्लाह से मदद मांगनी चाहिए। सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने क्या कहा था, ऐ अल्लाह वइल्ला तसरिफ अन्नी कैदहुन्ना अस्बु इलैहिन्ना, ऐ अल्लाह अगर इन औरतों की चाल को आपने मुझसे दूर न किया, मैं इनकी तरफ माइल न हो जाऊँ, वाकुम मिनल जाहिलीन, मैं जाहिलों में से न हो जाऊँ, ऐ अल्लाह आपने मुझे बचाना। नबी अल्लाह से मदद मांगते हैं, नबियों को अल्लाह से मदद की ज़रूरत होती है। अल्लाह उस मदद का जिक्र कर रहे हैं जो नबियों के साथ ख़ास है, अल्लाह ने महफूज रखा हुआ। अल्लाह कहते हैं अगर हमने साबित न किया होता आपको, शायद आप इनकी तरफ थोड़ा सा माइल हो जाते। इज़ल्ला अज़क़नाका, उस वक्त अलबत्ता हम चखाते आपको, ज़ैफ़ल हयाती, ज़िंदगी का डबल डबल सज़ा, वज़ैफ़ल ममाती, और मौत की भी डबल सज़ा, सुम्मा ला तजीदु लका अलैना नसीरा, फिर ना आप पाते अपने लिए हमारे ऊपर कोई मददगार। अगर हमने आपको साबित कदम ना रखा होता, अगर आप उनकी तरफ थोड़ा सा माइल हो जाते, अगर हमने साबित कदम ना रखा होता, हमने मदद ना की होती, फिर क्या होता, फिर हमारी तरफ से फिर आपको सज़ा भी मिलती, फिर हम जायका चखाते आपको, सज़ा वो आम लोगों की तरह नहीं मिलती, दुनिया में भी डबल सज़ा मिलती, ज़ैफ़ डबल, और मौत की भी डबल सज़ा मिलती।
नबी का मकाम कितना बुलंद है। जब नबी का मकाम इतना बुलंद है तो अगर नबी से कोताही हुई नहीं, कमी हुई नहीं, अल्लाह समझा रहे हैं, अगर हो जाती तो डबल सज़ा होती। जिसका मकाम बुलंद होता है उसकी फिर सज़ा भी ज़्यादा होती है। ऐसा हुआ नहीं, अल्लाह की मदद थी, अल्लाह ने आपको साबित कदम रखा, अल्लाह ने कोई पाए इस्तकलाल में कमी नहीं आने दी। वरना अगर ऐसा हो जाता तो ज़िंदगी की भी डबल सज़ा और मौत की भी डबल सज़ा मिलती। ये वही अंदाज़ है जो अज़वाज मुतहरात के बारे में है, या निसा नबी मैं यति मिनकुन्न बिफाहिशति मुबय्यनतिन, ऐ नबी की बीवी हो तुम आम औरतें नहीं हो, तुम अगर बेहयाई करोगी युदाफ लहा अज़ाब मुज़ईफ़ैन, उसको फिर डबल अज़ाब दिया जाएगा। वकान ज़ालिक अला अल्लाह यसीरा, ये अल्लाह पर आसान है। वमन यक़नुत मिनकुन्न लिल्लाहि व रसूलिही व तअमल सालिहन नूतिहा अजरहा मरतैन, जो तुम में से अल्लाह की फरमाबरदारी करेगी, नेक अमल करेगी, अजर भी डबल होगा। सिर्फ सज़ा डबल नहीं होती, तो नबी का अजर कितना ज़्यादा होता है। सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन व अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।